राम राम जी। गुड मॉर्निंग। और सब आप कैसे हो? बहुत अच्छे होंगे। ये हमारे यहाँ टांड पे वो आ रही थी, बहुत दिन से आवाज़ आ रही थी, कुट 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 की। मैंने थोड़े दिन पहले ही सफाई की थी यहाँ पे, फिर आवाज़ आने लग गई। मैंने चढ़ के देखा क्या हो रहा है यहाँ पे। एक डब्बे में चूहे थे। और चूहों को मार भी नहीं सकते, दवाई दे सकते, क्योंकि दवाई अगर दे दी वो मर जाएंगे, फिर जगह जगह पता नहीं कहाँ मर जाएंगे, कुछ हमें पता भी नहीं चलेगी। और बदबू बहुत आएगी। इस डब्बे में घुस रहे थे ये चूहे। इस डब्बे को मैंने उतार लिया है। ये है हीटर, रूम हीटर था सर्दियों का, तो मैंने पैक करके रख दिया था ये। तो उसमें कुट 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 की आवाज़ आ रही थी बहुत दिन से, तो मैंने उसे निकाला है। एक अभी चूहा कूदेगा बहुत ज़ोर से। ये रहा रूम हीटर, ये गया चूहा। पता नहीं कहाँ से चूहे आ जाते हैं इतने सारे। कितनी भी सफाई कर लो, देखो सारे कुतर गए इस डब्बे को। सारा कूड़ा ही कूड़ा कर गए। घर में कुछ ना कुछ काम लगा ही रहता है, कितना भी कर लो इस घर में काम ख़त्म ही नहीं होता है। देखो कितना कूड़ा कर दिया। अब ये झाड़ू पोछा दोबारा करने पड़ेंगे। झाड़ू लगा दी थी मैंने, दोबारा झाड़ू लगानी पड़ेगी। चूहे की आवाज़ ही बंद नहीं हो रही थी। रात में तो कुट कुट, दिन में तो लेट है तो कुट कुट। और मौसम इतना आलस का आ रहा है, मौसम ऐसा सुहावना हो रहा है, नींद ही नींद आती है। धूप तो निकल नहीं रही, जो आलस के दिन आएंगे। तो ये दोबारा मेरा झाड़ू पोछा हो जाएगा, क्योंकि ये कूड़ा दोबारा हो गया है। चूहों ने कर दिया ये डब्बा से बेचारा, पैक करके रख दिया। फिर मैंने क्या करूं? अलमारियों में वो नहीं लग रहे ना, गेट नहीं लग रहे, तो ऊपर रखना पड़ता है ये। यहाँ चूहा घुस ही जाते हैं। और टांड भी तीसरे चौथे दिन साफ करती हूँ, फिर भी कूड़ा ही कूड़ा हो जाता है इसमें। मट्टी मट्टी, कूड़ा कूड़ा। और चढ़ सकती नहीं, चढ़ूंगी तो गिर जाऊंगी, फिर उठाने वाला कौन है। हो गई साफ टांड मेरी। अब मैं कह रही कि सिलाई कर लेती हूँ। ये बहुत दिन से कपड़े पड़े थे, फटे टूटे कपड़े घर में हो ही जाते हैं। कहीं बेटे के, कहीं बेटी के, कभी मेरे, कभी इनके। ये इसने, ये सब की पैंट है, सारी बद्दी तोड़ ली थी, चैन खराब कर ली थी, तो मैं इनकी सिलाई कर लेती हूँ मैं इसकी। कितना भी कर लो काम, घर में ख़त्म होता ही नहीं है, कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। बहुत दिन से मेरी तबीयत भी ख़राब हो रही थी, जुकाम खांसी भी हो रहे थे, क्योंकि ठंडा मौसम हो रहा है बहुत ज़बरदस्त। हमारे यहाँ तो बारिश आ रही है। आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके यहाँ क्या हो रहा है। 3 दिन से मौसम ख़राब हो रहा है हमारा, 3-4 दिन हो गए आज, सही 4 दिन से मौसम ख़राब हो रहा है। और जर्सी स्वेटर पहन लो, बाहर निकलो पहन के, तो सब लोग ये कहेंगे इसे बड़ी सर्दी खा रही है, तो इसलिए जर्सी स्वेटर भी नहीं पहन सकते। कंबल में घुस जाते, पंखा तो चला नहीं रखा है। सारे कपड़े उधड़ गए थे। बहुत दिन से कह रहा था लड़का, मम्मी मेरी पैंट सिल दो, पैंट सिल दो। मैंने कि चल देखो, ये हाथ उसने कराए ना सब नहीं। बहुत शैतान लड़का है, बहुत शैतान। देखो हिला रहा है स्टैंड को, बैठा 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 बैठा। ये नहीं चुप बैठ सा हूँ, चाहे हाथ में लग जाए मेरे, चाहे उसके लग जाए, चैन से बैठना ही नहीं। छुट्टियाँ पड़ रही है ना बच्चों की, और छुट्टियाँ पड़ रही हैं, कुछ ना कुछ तो कारस्तानी करेंगे ही ना। ना खुद पकड़ते हैं फ़ोन को, और ना मुझे स्टैंड पे लगाने देते हैं। शैतान में लगे ही रहते हैं, लगे ही रहते हैं। इसका पैंट ही सारी बद्दी, बाजार का है पैंट है ना ये, घर में सिलवाती, जैसे टेलर से सिलवाते हैं कपड़ा ला के तो सही चलता। रेडीमेड है ये, बार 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 इसकी बद्दी निकल जाती है। 4 बद्दी टूट गई थी, इसकी जेब भी फट गई थी। जेब भी कह रहा है मेरे से कि मम्मी ये जेब भी फट रही है, इसकी भी सिलाई मार दो। देखो ये जेब भी फटी पड़ी, देखो ये रखो। अब बिना चश्मे के तो मुझे दिखाई देता नहीं है। क्योंकि धागा पोने में बहुत आफत आती है, बच्चों से पोवाती हूँ या फिर मैं चश्मा लगा के पोती हूँ।
दिखाई नहीं देता पास का, आंखें इतनी वीक हो चुकी हैं। ये तो घर में सबके टेंशन इतनी होती है, टेंशन से ही सारे काम होते हैं। ये आँखें कमज़ोर होना, सोचना, बीपी लो, बीपी हाई, सारी बीमारी आजकल सब घर में टेंशन है। किसी के में ज़्यादा, किसी के कम, टेंशन सबके घर में ही होती है। कोई बिना टेंशन का आदमी नहीं है। देखने में ऊपर से अच्छे खासे लगते हैं, अंदरूनी कमज़ोरी इतनी आ जाती है, बहुत ज़्यादा। ये काम भी ज़रूरी है, बच्चों के कपड़े उधड़े पड़े हैं, कुछ सिलाई करना है, मेरे भी उधड़े पड़े थे। एक दिन ही लेके बैठ गई थी मैं, यानी सभी को कर लेती हूँ मैं। टेलर भी अगर मैं एक सिलाई करवा के लाती तो 10-20 रुपये ले लेता है। आजकल 10 रुपये में कौन मानता है, कम से कम 20-25 रुपये चाहिए एक सिलाई करने के। मेरी पैंट को सिलाई करा के लाती कम से 50-100 रुपये ले लेता वही। अब इतने पैसे तो नहीं दे सकते हैं ना, मेरे भी कपड़े उधड़ रहे हैं, बच्चों के भी उधड़ रहे हैं, घर में सिलाई कर रहे हैं तो अच्छा ही बात है। सभी लेडीज़ों के काम होते हैं, और जेंट्स लोग ये समझते हैं घर में लेडीज़ें काम ही नहीं करती हैं, पर ये नहीं पता छोटा काम निकलता ही रहता पूरे दिन घर का। ये 3-4 चीज़ थी, सारी मैंने सिलाई लगा दी है इनकी। उनको तय बना बना के रख दूँगी। शाम तो हो ही गई है, उनको सबको समझा दूँगी। अब समझा के फिर शाम का काम शुरू हो जाएगा। लेडीज़ों का काम कभी खत्म, औरतों का काम तो कभी ख़त्म होता ही नहीं है। अब ये समझा दूँगी, फैला पड़ा है। शाम को झाड़ू वाड़ू लगाना है, दूध वूध लाना है, शाम को काम हमारा शुरू हो जाएगा। अब आपको हमारा ये व्लॉग कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, और बताना कि इसमें क्या कमी थी और क्या नहीं थी। तो प्लीज़ पूरा वॉच करें ये वीडियो, क्योंकि ये घर के ही काम है जो डेली लेडीज़ें करती हैं। लेडीज़ डेली करती हैं, क्या करें, करना ही पड़ता है। तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना मेरा आपको व्लॉग कैसा लगा। अब शाम का काम मेरा शुरू हो जाएगा अभी। थैंक यू।